हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सर्दियों का मौसम है और इसमें जो है टेम्परेचर फ्लक्चुएट होता रहता है, जिससे कि हमें गले में खराश की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक होम रेमेडी जो गले के खराश में आपको लाभ देगा। तो सबसे पहले हम अदरक लेंगे और अदरक को आपको मोटे मोटे टुकड़े में काट लेना है, क्योंकि इसे हमें पीसना है ग्राइंडर जार में, तो बारीक करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप एक ग्राइंडर जार लें और उसमें डाल दें अदरक, और चाहे तो इसमें आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि ये बारीक पीस जाए और अधिक से अधिक अदरक से जो है जूस निकल जाए। तो मैंने इसे पीस लिया है। अब एक स्ट्रेनर की सहायता से इसके जूस को छान लेंगे। सर्दियों के दिनों में हमेशा जो है गले में जो है खराश की प्रॉब्लम हो जाती है, और छोटे मोटे चीज़ों के लिए दवा को हमें अवॉइड करना चाहिए। तो ऐसे होम रेमेडी जो है बहुत काम के होते हैं। और ये जो बाकी अदरक है, इसे चाहे तो आप चाय वाय में डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने जो है एक आंवला लिया है, और आंवले पे जो भी स्पॉट है उसको निकाल लीजिए, और इसे भी हम काटेंगे। और काटने के बाद से इसे भी ग्राइंडर जार में डाल दें, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तुलसी की पत्ती। चूँकि विंटर के सीज़न है तो तुलसी की पत्ती तो बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाते हैं, तो मैंने थोड़ा सा ही यूज़ किया है। और इसे पीसने के बाद से इसे भी छान लें। तो ये अच्छी तरह से जो है मैंने छान लिया इसे। अब दोनों जूस जो है तैयार है। अब हम इससे जो है टेबलेट तैयार करेंगे। तो सबसे पहले जो है एक पैन में गुड़ डालना है, और गुड़ डालने के बाद से जो है अदरक के जूस को डाल दीजिए। और ये लगभग जो है 1 कप जूस था। मैंने थोड़ा सा गुड़ और ऐड किया है, तो लगभग 1.5 कप के करीब मैंने इसमें जो है गुड़ डाला है। और इसे खोलने देते हैं। इसमें थोड़ा सा काला नमक ऐड कीजिए, और इसके साथ ही काली मिर्च डालिए। काली मिर्च भी जो है गले के खराश के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसे हमें चलाते रहना है जब तक कि एकदम गाढ़ा ना हो जाए। और देखिए ये एकदम गाढ़ा हो चुका है। और इस स्टेज पे चाहे तो आप पानी में डाल के इसके ड्रॉपलेट्स को चेक कर सकते हैं। देखिए ये एकदम क्रिस्पी टाइप के हो चुके हैं। अब आप एक बर्तन लीजिए, उसमें ऑयल लगा लीजिए, और इसमें जो है बटर पेपर या बेकिंग पेपर जो भी यूज़ करना चाहते हैं यूज़ कर ले, जिससे कि ये आसानी से निकल जाए। और तुरंत हमें डालना है, क्योंकि ये बिल्कुल जो है जमने के स्टेज पे है। अगर हम थोड़ा भी अगर डिले करेंगे तो ये जो है हार्ड हो जाएंगे। तो हमें तुरंत डालना है इसको, और थोड़ा सा इसे जो है हिला लेते हैं, जिससे कि ये जो है बराबर हो जाए। तो मैंने जो है थोड़ा सा स्पैचुला से भी इसे बराबर कर लिया है। और कुछ देर ठंडा होने के बाद से हम जो है बटर पेपर को निकालेंगे, और उसके बाद जो है इसे निकाल लेते हैं। तो देखिए ये एकदम बिल्कुल आसानी से निकल गए हैं, क्योंकि ये जो है अभी ठंडे बहुत नहीं हुए हैं, तो इसके शेप भी जो है थोड़े से बिगड़ गए हैं। अब जो है चाकू से आपको इस पे निशान बना लेना है। उसके बाद से जो है इसे ठंडे होने देना है। ठंडे होने के बाद से ये जो है एकदम अच्छी तरह से टूट जाते हैं। और ये मार्केट में मिलने वाले विक्स या स्टेप्सिल जैसे ही होते हैं, वैसे ही इसका भी यूज़ करें आप। और थोड़े से ये स्टिकी होते हैं, तो चाहे तो आप जो है इस पर शुगर की कोटिंग कर सकते हैं। हल्का सा जो है चीनी को पीस के इस पर डाल दीजिए। मार्केट में मिलने वाले विक्स जो होते हैं तुरंत उसे रैपिंग कर दिए जाते हैं, जिससे वो स्टिकी नहीं होते हैं। लेकिन अगर कहीं भी खुला रह जाते हैं तो 2-3 दिन में वो भी स्टिकी हो जाते हैं। तो मैंने जो है शुगर पीस के इस पर डाल दिया है। तो ऐसे ही होम रेमेडी देखने के लिए आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।